क्या कश्मीर जाते ही ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और क्या वहाँ सांस लेने में दिक्कत होती है? ट्रैवल प्लान बनाने से पहले ये सच जान लो। नॉर्मल कश्मीर डेस्टिनेशन जैसे श्रीनगर, गुलमर्ग, पहलगाम और सोनमर्ग में ज्यादातर लोगों को ऑक्सीजन की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। ये जगह इतनी हाई एल्टीट्यूड पर नहीं है कि आम टूरिस्ट को दिक्कत आए। हाँ, अगर आप बहुत ज्यादा हाइट वाली जगहों पर जा रहे हैं या पहले से हार्ट या लंग प्रॉब्लम है तो हल्का सा हेडेक या थकान महसूस हो सकती है। इसलिए पानी पीते रहिए, पहले दिन ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी मत करिए और बॉडी को एडजस्ट होने का टाइम दीजिए। तो कश्मीर ट्रिप में ऑक्सीजन को लेकर ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और अपना कश्मीर ट्रैवल प्लान चाहिए तो कमेंट में कश्मीर लिखिए।